डुमरावा में कार्यक्रम में शामिल हुए एमएलसी एवं विधायक। नमस्कार, आप देख रहे हैं एबी न्यूज चैनल ब्लॉग्स। पकरीब्रावा से अवधेश कुमार की रिपोर्ट। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। पकरीब्रावा। गुरुवार को पकरीब्रावा प्रखंड के डुमरावा गांव के महारानी स्थान के पास एक कार्यक्रम आयोजित की गई। कार्यक्रम में एमएलसी अशोक कुमार, वारिसलीगंज विधानसभा क्षेत्र की विधायक अरुणा देवी, पंचायत समिति सदस्य पूजा कुमारी, 20 सूत्री अध्यक्ष संजीव कुमार, जिला परिषद सदस्य के प्रतिनिधि मुकेश सिंह, जदयू नेता नीरज कुमार राकेश, उप मुखिया विनोद कुमार, परमानंद शर्मा, पूर्व प्रमुख दिनेश सिंह आदि का अभिनंदन किया गया। उन्हें बुके एवं अंगवस्त्र देकर सम्मानित किया गया। इस बीच ग्रामीणों ने स्वास्थ्य उप केंद्र डुमरावा में एक महिला डॉक्टर एवं एक पुरुष डॉक्टर की तैनाती की मांग की। इस बीच राजद नेता परमानंद शर्मा ने एमएलसी अशोक कुमार के नेतृत्व में राजद को छोड़कर जदयू की सदस्य ग्रहण किया। एमएलसी ने बुके एवं फूलों की माला पहनाकर जदयू में उनका स्वागत किया। परमानंद शर्मा ने बताया कि वे वर्षों से राजद में थे और वे किसान प्रकोष्ठ के जिलाध्यक्ष थे। ग्रामीणों ने महादलित टोला में सामुदायिक भवन बनाने, सड़क का निर्माण सहित अन्य मांग की। डुमरावा में डिग्री कॉलेज की मांग की गई। इस अवसर पर ग्रामीण मंटू सिंह, विपिन कुमार, राकेश कुमार, चंदन कुमार सहित अन्य उपस्थित थे। मैं बीटूवाई जी की तरफ से आप अशोक यादव जी से मैं मांग करूंगा कि युवाओं की दिल की धड़कन आप बनते हैं। युवाओं के लिए कदम से कदम मिलाकर चलिए। और डुमरावा की जो मांग थी, परमानंद ने मांग पत्र दिया था, बहुत ही जायज मांग है। गांगो पैन हो गया है। गांगो पैन सूर आहरा से पोखर से लेके कोई डेरा गांव तक की अभी हुई है। संवेदक जी बता रहे थे सूर पोखर से ऊपर अभी नहीं हुआ है। इस चलते गांगो पैन पूरा नहीं हो पाया है। यह हम लोग की अधूरी जीत है। और दोनों हमारे सम्मान नेता हमारे क्षेत्र के हैं। अब आप दोनों की प्राथमिकता होगी सूर पोखर से ऊपर का टेंडर कराएं और गांगो पैन की सफाई कराएं। जय हिंद, जय भारत, जय अशोक यादव, जय अरुणा देवी। संचालन महोदय इस सभा की अध्यक्षता कर रहे अध्यक्ष नवल जी, इस डुमरावा ग्राम में उपस्थित हमारे बीच में नौजवान युवा साथी, बुजुर्ग गार्जियन, बहुत लोगों का नाम मैं नहीं जान रहा हूं, छोटे छोटे बच्चे, हम लोग के वारिसलीगंज प्रखंड के लोकप्रिय विधायिका श्रीमती अरुणा देवी जी, आपके जिला परिषद प्रतिनिधि मुकेश जी, आपके पंचायत समिति पूजा कुमारी जी, हमारे इस पंचायत डुमरावा पंचायत के उपस्थित तमाम वार्ड सदस्यगण, उप मुखियागण, हम लोग के गार्जियन परमानंद बाबू जो पुराना हम लोग के परिवार से जुड़े हुए हैं, आपके शिक्षक सलाउद्दीन साहब, आपके राम सेवक जी जो हमेशा विधायक जी के साथ परछाई की तरह काम करने का, आपके विकास में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने का काम करते हैं, राम सेवक जी, राम सकल बाबू, आपके पूर्व प्रमुख साहब नवल बाबू का नाम बोल दिए, हमारे जदयू के जिला अध्यक्ष राम प्रवेश जी, आप तमाम लोगों का धन्यवाद शुक्रिया देना चाहता हूं। ये मेरे लिए सम्मान और खुशी की बात है कि आप लोग हमको मौका दिए, आज 3 साल बाद गांव में बुला के स्वागत कर रहे हैं। यही मेरा सबसे बड़ा पल है और इससे बड़ा हमको कुछ नहीं चाहिए। और जो आपका गांगू पैन का जो कार्य और अधूरा है उसको हम लोग पूरा करवाने का काम हम आपके विधायक जी लेंगे। और आप जान रहे हैं बहुत जल्दी अब 2025 का विधानसभा का चुनाव आने वाला जा रहा है। आप लोग तमाम लोग सतर्क रहिए। बहुत सारा नकली लोग शेर सियार बन के घूम रहा है, वैसा लोग से सतर्क रहना है और एकजुट रहना है। नकली लोग को जो आप जान रहे हैं कि नकली लोग जो क्या किया नहीं किया किसी से कुछ छिपा हुआ नहीं है, वो नकली रंगल सियार बन के घूम रहा है, वैसा लोग से सतर्क रहना है। जो लगातार आप लोग के बीच में आप लोग के सेवा जो काम किया है, सेवा का काम किया, जिस सरकार से जुड़े हुए लोग हैं, जो सरकार हमेशा विकास पे सड़क का हो, शिक्षा का हो। आपकी मैडम विधायक जी बता रही थी कि सड़क जो है पूर्व में भी मैडम के द्वारा अनुशंसा के द्वारा बनाया गया, इस बार भी ये सड़क फिर से इसका टेंडर में करवा दिया गया है। बहुत जल्दी इस टेंडर का जो रजत जी बता रहे थे कि टेंडर का रोड का काम अधूरा है, उसको भी पूरा कर लिया जाएगा। जो सरकार आपके बीच में हमेशा काम करने का काम किया, विकास करने का काम, सड़क का स्थिति या स्वास्थ्य का स्थिति या बिजली का स्थिति हमेशा जो सुधारने का काम किया, वैसे लोगों को अब जो पुराना जो दौर था वो खत्म हो गया। आने वाला जो दौर है सब लोग को मिलजुल के जाति पाति धर्म से ऊपर उठ के एकजुट होकर विकास के नाम पे हम लोग को वोट देना है, ताकि आने वाला समय नवादा बिहार उज्जवल रहे, आगे बढ़े। धन्यवाद। विशेष रूप से परमानंद बाबू, उप मुखिया जी, आपके संचालन महोदय जिनका नाम थोड़ा बुला रहे हैं, सब लोग को, चंदन बाबू, सबको धन्यवाद देते हैं और सबको हाथ जोड़ के प्रणाम करते हैं। आप लोग पूर्व में आशीर्वाद 13 वोट 14 वोट यहाँ से देने का हम लोग को काम किए थे, फिर से हाथ जोड़ के प्रणाम करते हैं ताकि हम लोग फिर आए और फिर हम लोग सेवा करने का मौका मिले। धन्यवाद।